तो अभी बात पे है अपना हल्दी वाले पानी में। और वो भी नहाई नहाई करने वाला हल्दी वाले पानी से, है कि नहीं टीटू? टीटू है। अभी आपको हम लोगों ने दिखाया था कि ये नहा रहा था हल्दी के पानी से, और फिर हमने उसको सादा पानी दिए थे, वो भी गर्म ही था। दोनों गर्म पानी दिए थे, कोमल, थोड़ा सा, ज़्यादा ठंडा नहीं ज़्यादा गर्म। और देखिए वो अभी नहा लिया है, वो हम उसको थोड़ा तोड़ दिया से पोंछ दिए, और वो अब आ गया धूप में, थोड़ा सा धूप सेकेगा ताकि थोड़ा सूख जाए। तेज धूप में नहीं रखे हम उसको, लाइट धूप में रखे अभी। तेज धूप में रखने से डिहाइड्रेशन भी हो सकता है करके आप उसको ज़्यादा तेज धूप में मत रखिए नहाने के बाद। अब इसको अगर सुस्ती आ जाती है नहाने के बाद तो सोएगा अभी थोड़ी देर।